खुशी पहना तेरा दिया गहना, कितना कंगन जचे देख कलाइयाँ। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। ये एक पॉइंट है हमारे एरिया में, तो मैंने सोचा इसको कैप्चर करते हैं, दिखाते हैं आप लोगों को। कल मौसम जो है शाम के टाइम में बिल्कुल ऐसा हो रहा था जैसे सर्दियाँ आने वाला होता है। धुंध धुंध सी थी पूरी जो है पहाड़ी पर, इसे हिल टॉप बोलते हैं। और ये पूरा दरख्तों का व्यू है पूरा, और बहुत अच्छा लग रहा होता है। तो ये जो पॉइंट है ना, यहाँ पर जाके लोग शाम के टाइम पे बैठते हैं। बहुत ठंडा मौसम होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा जो है वो लग रहा होता है। ग्रीनरी ग्रीनरी है, फिर आगे इसके जो है वो माउंटेन्स बने यानी कि पहाड़ बने हैं। उसके आगे जो है वो पूरा एरिया है, ये पहाड़ हैं। और उसका बैक जो व्यू नज़र आ रहा था, यहाँ पे सूरज जो है इस वक्त गुरूब हो रहा था, सनसेट था, बहुत प्यारा लग रहा था। तो मैंने जो है वो लास्ट में वीडियो कैप्चर की थी, तो सनसेट कंप्लीटली आया नहीं है वीडियो में, लेकिन बहुत हसीन जो है वो व्यू आ रहा था। और ये पूरी जो है वो धुंध नज़र आ रही है यहाँ। आई होप आप लोगों को ये व्यू बहुत अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।